अगर आप खर्राटे मारते हैं, खर्राटों की वजह से बहुत परेशान हैं, साथ ही कईयों को तो गहरी नींद नहीं आती, तो इसका सबसे बढ़िया इलाज है कि रात को सोते टाइम आप दोनों नाक में गाय के देसी घी की 3-3 बूंद डाल लें। लेकिन ध्यान रखना, घी बिल्कुल प्योर होना चाहिए। और साथ ही सोने से पहले पाँव धो लेना तथा नाभि में प्योर सरसों का तेल डाल लेना। आप 4-5 दिन ये उपाय करना, फिर देखना कमाल। और हाँ, अगर छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम भी हो जाए तो भी आप ऐसा कर सकते हैं, उसमें भी इसके परिणाम गजब है। हो सके तो हमें फॉलो जरूर कर लेना।